सीपीयूसी पाइप को यूपीवीसी पाइप की सहायता से पंच फिटिंग द्वारा हमने इस प्रकार जॉइंट किया है। ये पंच मशीन की सहायता से आप भी इस तरह यूज़ कर सकते हो और आप भी इस तरह का कहीं पर अगर मुश्किल में हो तो इस पंच मशीन की सहायता से आप भी जॉइंट कर सकते हो। और आप वीडियो लाइक शेयर फॉलो और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें दोस्तों, और आपका सपोर्ट बनाए रखें।